हेलो व्यूअर, आज हम सीखेंगे एलईडी बल्ब बनाने का तरीका। ये हमारे पास एलईडी बल्ब का है रिपेयर होने के लिए। ये है 4 बल्ब एलईडी है रिपेयर होने के लिए। ये पहला बल्ब चेक करते हैं, इसको इसमें लगाते हैं। ये हल्का हल्का चल रहा है। तार चाहिए होगी, ये कैसी तार ले लो, चिमटी ले लो। अब हमको टेस्ट करना कौन सा बल्ब खराब है। ये खराब है, ये बल्ब खराब है अपना, ये बल्ब खराब है। अब इस बल्ब को हम निकाल निकालेंगे हम इसको आराम से निकाल। ये बल्ब को क्यों तोड़ेंगे, ये टूट गया। ये एक बल्ब अपना रिपेयर होने वाला है। दूसरा ये इसका तो यही निकला पड़ा है इधर, और चेक करते हैं पसंद वाला है। आ रहा है गाइस, इसमें तो करंट ही नहीं आ रहा। अच्छी तरह लगा सकते हैं इसको, लगा नीचे से करंट ही नहीं आ रहा। रिपेयर हो चुके हैं। अब ये बचा है, इसको हम खोलते हैं। मसाला लगा होता है इस पर, ये देख सकते हैं ये मसाला इसमें हम रखते तो नहीं आ रही।
तेवर लगाना को हम बंद कर रहे हैं व्यूअर। अपने एलईडी तेवर रिपेयर करने का तरीका देख लिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा देना और ऐसी ही वीडियो इंटरनेशनल वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहेगी। हेलो व्यूअर, अस्सलाम वालेकुम।